الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کی دبا ہوگی مسجد تو بنا لی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے مسجد تو بنا لی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے من اپنا پرانا پاپی تھا برسوں میں نمازی بن نہ سکا میرے محترم بزرگو دوستو اور عزیز ساتھیو اللہ رب العزت کا بے انتہا احسان و کرم ہوا کہ اس رب ذوالجلال نے ہمیں اور آپ کو دین کی کچھ باتیں کہنے اور سننے کی توفیق دی دعا کریں اللہ رب العزت ناچیز کو صحیح کہنے اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ابھی میں نے جو آپ حضرات کے سامنے آیت کریمہ کا ایک ٹکڑا پڑھا ہے اس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں کہ جو کچھ دنیا میں حالات آتے ہیں اور جو کچھ مصیبتیں آتی ہیں تکلیفیں آتی ہیں پریشانیاں آتی ہیں وہ تمام کی تمام تمہارے اعمال کا نتیجہ ہے یعنی جیسا کرو گے ویسا بھرو گے جیسی کرنی ویسی بھرنی نہ مانے تو کر کے دیکھ جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے نہ مانے تو مر کے دیکھ آج جب چپے چپے کا ہم جائزہ لیتے ہیں تو ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ آج مسلمانوں کا خون پانی سے بھی زیادہ سستا ہو چکا ہے آج اسلام پر پوری دنیا کی نگاہیں ہیں چاہے وہ یہودی ہو عیسائی ہو نصرانی ہو مجوسی ہو آگ کی پرستش کرنے والے ہو آسمان کی پرستش کرنے والے ہو آگ کی پرستش کرنے والے ہو یا سمندر اور دریا کی پوجا کرنے والے ہو یا مٹی کے مورتیوں کو بنا کر ان کے سامنے سجدہ ریز ہوتا ہو ہر ایک کی نگاہ میں اسلام کھٹکتا ہے ہر ایک کی نگاہ میں مسلمان کھٹکتا ہے ابھی حال ہی میں کل پرسوں کا واقعہ بنگال کا جائزہ لے لے آپ دلی کا جائزہ لے لے ہندوستان کے چپے چپے کا جائزہ لے لے حال تو یہ ہو گیا
कि चंद सालों से ये तरतीब और ये राबता रहा है इसराइलियों का कि जब भी रमज़ान का महीना आता है वो मस्जिद अक्सा में बम बारूद करना शुरू कर देते हैं। अभी दो दिन पहले का वाकया है, नमाजी मस्जिद अक्सा के अंदर नमाज पढ़ रहे थे और बम के ज़रिए से हमला कर दिया, कई सारे नमाजी ज़ख्मी हो गए और मस्जिद को नुकसान पहुँचा। वजह क्या है? वजह सिर्फ एक है कि हम और आप एक कलमा पढ़ने वाले हैं और वो कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन मुसलमानों घबराने की जरूरत नहीं, अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरमान है ये इस्लाम मिटने के लिए नहीं आया है बल्कि ये इस्लाम तो फैलने के लिए आया है। जब दुनिया की निगाहें इस्लाम पर होती है, खुदा की कसम आज से बरसहा बरस का जायजा ले लीजिए, जब लोगों ने इस्लाम को निगाह में रखा है और इस्लाम को अपना नुक्ते नजर बनाया है उस वक्त भी इस्लाम गालिब आया था। चुनांचे आपको मालूम होना चाहिए, वो रूस का वाकया उठाकर देख लीजिए, वो रूस जिसे हम और आप रशिया के नाम से जानते हैं, हाँ वो रूस जहां इस्लाम का नाम लेना जुर्म था, कुरान की आयत तो दूर किनार, अरबी का एक लफ्ज अगर कोई बोल देता, अरबी का अगर कोई एक जुमला बोल देता तो वो जुमला बोलना भी मुजरिम कहलाता और उस शख्स को गिरफ्तार कर लिया जाता था। हाल ये था कि इबादत में पाबंदी, नमाजों में पाबंदी, मस्जिदों में पाबंदी, कुरान की तिलावत में पाबंदी, इस्लाम के मदरसे चलाने में पाबंदी, टोपी लगाने में पाबंदी, पगड़ी लगाने में पाबंदी, इस्लाम वाला लिबास पहनने में पाबंदी। गर्ज ये कि इस्लाम की एक शनाख भी उन्हें गवारा नहीं था। लेकिन मुसलमानों मैं आपको बताता चलूं, जब इसी मुल्क हिंदुस्तान के उलमा ने वहां के उलमा को देखा तो बबांगे दुल ये कहने पर मजबूर हो गया कि क्या बात है, हमें ये पता चला था और ये एहसास हो रहा था, इतनी सख्ती कि कुरान पढ़ने पर पाबंदी, इस्लाम के नाम लेने पर पाबंदी, उसके बावजूद रशिया में इतने बड़े बड़े उलमा कैसे पैदा हो गए, हुफाज़े कुरान कैसे पैदा हो गए, कुर्राए आज़म कैसे पैदा हो गए, अच्छे मसाइल बतलाने वाले कैसे पैदा हो गए, बड़े बड़े मसाइल को हल करने वाले कैसे पैदा हो गए। जब इसी मुल्क हिंदुस्तान के उलमा ने जब उनसे पूछा गया तो वहां के उलमा ने यह बताया, सुनो मुसलमानों इस्लाम की हिफाजत कैसे होती है। ओ मेरे नौजवानों जरा गौर से सुनो, रशिया के मुसलमानों ने, रूस के मुसलमानों ने, रूस के उलमा ने, रूस के हुफाज ने इस्लाम की कैसे हिफाजत की थी। चुनांचे उनका कहना यह था कि हम एक घर बनाते थे, एक कमरा बनाते थे, उस कमरे में चार दीवारें होती थी, सबसे आखिर दीवार में एक छोटा सा तहखाना होता था, उसी तहखाने में एक हाफिज कुरान घुसता था, दाखिल होता था चंद बच्चों को लेकर के, और वो महीनों साल के साल उसी तहखाने में जिंदगी गुजार दिया करते थे। और जो चंद नौजवान चंद बच्चों को लेकर के वो दाखिल होते थे, उन चंद बच्चों को हाफिज कुरान बना करके निकलते थे। और तो उनका कहना यह है कि जिस कमरे के बिल्कुल तहखाने में कुरान की तालीम हो रही हो उसी कमरे के बाहर हम शराब की बोतलें लगा दिया करते थे और नंगी तस्वीरें लगा दिया करते थे। जब वो फौजें आती हैं और उनके अफसरान आते हैं तो वो जब देखते हैं शराब की बोतलों को नंगी तस्वीरों पर जब उनकी निगाहें पड़ती हैं तो वो कहते हैं कि यहां कोई कुरान की तालीम नहीं हो सकती। इसी पर बस नहीं, जब मुअर्रिखीन ने लिखा है तो यह भी लिखा है कि तहज्जुद के वक्त मुसलमान उठा करते थे, तहज्जुद के वक्त उठते थे और फर्जी जनाजा बनाते थे, एक शख्स को फर्जी जनाजा बनाकर उस पर लिटा दिया करते थे और चंद नौजवान जाकर के कब्रिस्तान के अंदर जाते और कब्र खोदते, कब्र खोदने के बाद एक हाफिज कुरान को अंदर डालते, चंद बच्चों को डाल देते और ऊपर से पाठ दिया करते थे। खुदा की कसम चंद महीनों के बाद वो हाफिज़े कुरान भी उस जगह से निकलते थे, उन बच्चों को हाफिज़े कुरान बनाकर निकलते थे, उलमा बनाते थे, मसाइल सिखाते थे, फिर उन्होंने हदीस की हिफाजत की, कुरान की हिफाजत की। जब ऐसे हालात आए हैं जब भी मुसलमान नहीं डरे हैं, जब ऐसे हालात आए हैं इस्लाम के नाम लेने वाले उस वक्त भी नहीं डरे हैं और आज भी हम इंशाअल्लाह नहीं डरेंगे।
इसलिए कि अल्लाह का फरमान है वला तहिनु वला तहजनु व अंतुम अलऊना इन कुंतुम मुमिनीन। ए मेरे प्यारे बंदो, घबराने की जरूरत नहीं, डरने की जरूरत नहीं। अपने दिल में किसी का खौफ पैदा मत करो, अपने दिल में किसी का डर मत पैदा करो। तुम्हारा रब तो अल्लाह है, तुम सिर्फ अल्लाह से डरो और गैरुल्लाह को अपने पांव तले रौन डालो। तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे। आसान नहीं मिटाना नामो निशान हमारा। और बातिल से डरने वाले ऐ आसमां नहीं हम, सवार कर चुका है तू इंतहा हमारा। मेरे अजीजों, यह है हमारी तारीफ। दूर की बात ना कीजिए, मैं बारहा वाकया सुना चुका हूं, लेकिन सबक की पुख्तगी के लिए और ईमान की ताजगी के लिए दोबारा सुनाना चाहता हूं। इसी मुल्क हिंदुस्तान का वाकया है, आज से तकरीबन 250-300 साल पहले का वाकया, कि गुजरात का इलाका है, चंद उलमा की जमात, चंद उलमा उसमें है, वो जमात गुजर रही है, लेकिन माजरा ये देखते हैं कि लाइन खड़ी हुई है और वहां ईसाई लोग खाना तकसीम कर रहे हैं, उसमें एक छोटा बच्चा भी लाइन में खड़ा है। हर एक के कटोरी को खाना दिया जा रहा है, हर एक के प्लेट को पेट भर खाना दिया जा रहा है। वो उलमा देख रहे हैं, जब इस बच्चे की बारी आई तो उस बच्चे का हाल यह है कि उस बच्चे ने यूं कटोरा उठाता है और जमीन पर दे मारता है और रोता भी लगता बच्चा वापस आ जाता है। वो उलमा यूं सवाल करते हैं, ए बेटा, खाना सबको मिल गया, तुम बताओ क्या बात है, तुझे खाना क्यों नहीं मिला? जरा उस बच्चे का आवाज सुने, उस बच्चे की आवाज सुने, उस बच्चे की बात सुने। एक नन्ना मुन्ना इस्लाम का बच्चा, जरा उनकी जोश देखिए, वो क्या बच्चा कहता है। वो बच्चा कहता है कि जब मैं करीब गया तो मुझे पता चला कि वो ईसाई खाना तकसीम कर रहे हैं, लेकिन उसकी शर्त ये है कि खाना वो उसे देंगे जो अपने सीने से अल्लाह के कलमे को निकाल देंगे। यानी जो ईसाई मजहब को कबूल कर लेगा, ईसाइयत को कबूल कर लेगा, नसरानी बन जाएगा। वो बच्चा कहता है कि सुनो और गौर से सुनो, महीनों से मैं भूखा हूं और मेरे खानदान के हर एक फर्द का इंतकाल हो गया है। मेरे वालिद भूख में जान गवारा, जान देना गवारा कर लिया। मेरी वालिदा की जान भी चली गई, मेरी दादी भी चली गई, मेरे दादा भी चले गए, लेकिन मेरे वालिदैन ने यह नसीहत की है कि बेटा जान जाए चली जाए, लेकिन मोहम्मद के कलमे के साथ सौदा मत करना। जब आज मोहम्मद के कलमे की बात आई है तो मैं अपने कटोरे को जमीन पर दे मारा और यह कह दिया कि सुनो, खुदा की कसम, चंद टुकड़ों के लिए और एक कटोरे के लिए मैं अपने नबी के कलमे को अपने सीने से नहीं निकाल सकता। इसी हिंदुस्तान का वाकया है। इसलिए जो हमें डराना चाहते हैं वो हमारी तारीख पढ़ें, हमारे असलाफ की तारीख पढ़ें। इसी मुल्क हिंदुस्तान खुदा की कसम आजाद न होता अगर हमारे उलमाए किराम इस हिंदुस्तान की आजादी के लिए फांसी के फंदे को गले न लगाए होते। आप तारीख के जानकार लोग हैं, जो साइंस पढ़े लिखे हैं और जो इंग्लिश पढ़े लिखे हैं, मैं उन नौजवानों से कहना चाहता हूं, लंदन की एक किताब है खुदा की कसम, यूरोप की जब यहां हुकूमत थी, अंग्रेज की जब हुकूमत थी, अंग्रेज की एक बीवी ये कहती है कि जब मैं शाम के वक्त निकलती थी तो मैं अपने साथ बंदूक लेकर के निकलती थी और जहां कहीं मैं टोपी वाला देखती, टोपी वाले को शूट कर दिया करती। और सुनो, घबराने की जरूरत नहीं, आगे सुनो, मैं तो उलमा पर रहम किया करती थी। लोग हैरत ज़दा हो जाते हैं कि वो बंदूक के नोक पर उलमा को शहीद करते हैं और कह रहे हैं कि मैं उलमा पर रहम करती है, क्या वजह है? आगे वो औरत खुद लिखती है कि मैं क्या बतलाऊं, उलमा को ऐसे ऐसे सजा दिए गए हैं इस हिंदुस्तान के अंदर कि दुनिया में इसकी मिसाल पेश नहीं की जा सकती। वो ये कहती है, आगे उन्होंने एक किताब में लिखी है, लंदन के अंदर जो सबसे बड़ी लाइब्रेरी मौजूद है खुदा की कसम, वो किताब आज भी वहां मौजूद है। उस किताब के अंदर तारीख में उन्होंने ये लिखा कि उलमा को जो सजा दी जाती थी वो सजा ये थी कि घोड़े के एक पांव, एक घोड़े की
एक घोड़े की रस्सी पर और दूसरा पांव दूसरे घोड़े की रस्सी पर बांध दिया जाता था और दोनों घोड़े को दो जानी दौड़ा दिया जाता था और उलमा यूं शहीद हो जाया करती थी। मैं आपको बताऊं, ये दिल्ली के लाल किले से लेकर के पाकिस्तान के लाहौर तक खुदा की कसम कोई एक ऐसा दरख्त नहीं था जिस दरख्त में किसी आलिम को फांसी न चढ़ाया गया जब जाकर के ये मुल्क आजाद हुआ है। लेकिन घबराने की जरूरत नहीं। मैं पहले एक आयत पढ़ी कि वजह क्या है, वजह सिर्फ ये है, आज जो कुछ हो रहा है खुदा की कसम सीना छलनी हो जाता है, कलेजा मुंह को आता है जब ये वीडियो और आइडियो के जरिए और फोटो और तस्वीर के जरिए से जब ये देखना गवारा करना पड़ता है कि हमारे कलाम जो अल्लाह का कलाम है, जो कुरान मजीद है, खुदा की कसम सारी दुनिया के सामान एक तरफ और उस कलाम की एक आयत एक तरफ, खुदा की कसम वो कलाम की आयत झुक जाएगी, उसका मकाम और मर्तबा इतना है। लेकिन आज बिहार के अंदर उस कुरान को जला दिया गया, वजह सिर्फ यह है आज हमारे आमाल का नतीजा है। आज हमें यह दिन देखने पड़ रहे हैं मुसलमानों, उसकी वजह सिर्फ यह है कि हम और आप कसूरवार हैं। हमने अल्लाह की लानत को दावत दी है खुदा की कसम। मैं आपसे पूछना चाहता हूं नौजवानों, मेरे मुसलमान भाइयों, मेरे अजीजों, मेरे जिगर के टुकड़ों, जरा आप बताइए कि आप कुरान की तालीम में और कुरान को पढ़ने में और कुरान को पढ़ाने वाले जो लोग हैं और कुरान को की तफसीर को सीखने वाले और समझने वाले और समझाने वाले जो उलमाए किराम है, क्या उनकी मोहब्बत और उनकी अजमत हमारे दिलों में मौजूद है? खुदा की कसम नहीं है। एक वकील और एक जज की जितनी अहमियत हमारे पास है, एक हाफिज कुरान की उतनी अहमियत हमारे दिलों में नहीं है। पूरी जिंदगी हम दुनियावी उलूम को हासिल करने के लिए खर्च करते हैं, पूरी जिंदगी हम अपने आप को दुनियावी उलूम के लिए और दुनिया कमाने के लिए और पेट को भरने के लिए खर्च कर देते हैं। हमने तो ड्राइविंग सीख ली, हमने तो और गैरेज के काम सीख लिए, हमने तो दिगर पढ़ाई कर लिए, दिगर उलूम को हासिल कर लिए। लेकिन मेरे नौजवानों, क्या आप बताएं कुरान को सही तलफ्फुज़ के साथ आपने उलूम हासिल किया है? क्या वजह है? यहां तो इबादत पर पाबंदी नहीं है, कुरान के सीखने पर पाबंदी नहीं है। जब कुरान को हमने छोड़ा है, आज कुरान ने हमें छोड़ दिया है। मेरे अजीजों, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम वयाफू अन कसीर, ये तुम्हारे अमाल का नतीजा है। आज नौजवानों का हाल यह है, वो नमाज जिसे अल्लाह के नबी ने अपनी ठंडक बताई है, कुर्रतु आइनी फिस सला, कि नमाज में मेरी आंखों की ठंडक है। जब मेरी उम्मत नमाज पढ़ती है तो मेरी आंखों को ठंडक महसूस होती है, जब ये नमाज जानबूझ कर तर्क करती है तो मुझे तकलीफ पहुंचती है। मेरे नौजवानों, सीने पर हाथ रखकर बताएं, जिस नबी को हम कब्र में सोने नहीं दे रहे हैं, जिस नबी को हमारे अफाल से और हमारी बात से और हमारे काम से तकलीफ पहुंच रही हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें और आपको कैसे छोड़ सकते हैं? आज तो मुसलमानों ने अपना बेड़ा गर्क कर लिया है। मुसलमानों का हाल क्या था, आइए बगदाद का वाकया मैं सुनाऊं। यूरोप से एक नौजवान बगदाद आता है, यूरोप से एक नौजवान बगदाद आता है और जब वहां जाता है उसकी नीयत यह थी कि मुसलमानों की जिंदगी क्या होती है, मुसलमान कैसी जिंदगी गुजारते हैं, यह देखने के लिए जब वो बगदाद आता है उसे किसी चीज की जरूरत, सेविंग कटिंग की जरूरत होती है, सेविंग किट की जरूरत होती है। चुनांच वो एक दुकान पर जाता है और दुकान से कहता है कि मुझे सेविंग किट की जरूरत है। वो दुकान वाले उसे सेविंग किट दिखाते हैं, कंपनी वही है, कीमत वही है। कीमत दिखाने के बाद, सारी चीजें बतलाने के बाद उनसे ये कहते हैं कि ये सामान मैं नहीं बेच सकता, ये रोड क्रॉस करके, ये रोड पास करके तुम दोबारा उस दुकान पर चले जाओ, वो मेरे भाई की दुकान है, वहां से यही सामान, इसी कंपनी की कीमत भी यही, वहां जा करके ले ले। जब ये शख्स वहां जाता है, वहां उसी दुकान पर वही सामान, वो सामान लेकर के वापस आते हैं, कीमत भी वही, कंपनी भी वही, सब कुछ वही, वापस आते हैं उस शख्स से कहते हैं कि बताइए कीमत वही, कंपनी वही, सब कुछ वही, लेकिन उसके बावजूद आपने बेचा क्यों नहीं?
मुसलमानों, इस्लाम किसे कहते हैं और इस्लाम के मानने वाले लोग कौन होते हैं, जरा आप गौर से सुने वो शख्स का जुमला क्या था। वो शख्स कहते हैं कि दोपहर का वक्त हो गया है, मेरे पास खर्च के लिए और मेरे पास इतने कस्टमर आ चुके हैं कि मेरे आज का खर्च निकल जाएगा, मेरी औलाद का भी खर्च आ चुका है मेरे पास, घर की सारी जरूरत पूरी हो जाएंगी, इतने खर्च आ गए हैं मेरे पास। लेकिन मैं सुबह से देख रहा हूं मेरे उस पड़ोसी भाई, मेरे उस भाई के पास एक कस्टमर भी नहीं गया है। मैं चाहता यह हूं कि जब मेरी जरूरत पूरी हो गई है अब मेरे भाई की जरूरत पूरी हो। लेकिन आज हमारा हाल यह है कि बस सिर्फ अपनी फिक्र है, अपनी सगे भाई की फिक्र नहीं। मुसलमानों, इस्लाम को तो हमने अपने पांव तले रोन डाला। और वही शख्स आगे ये बतलाता है कि जब मुझे भूख लगी तो मैं एक होटल पर गया खाना खाने के लिए। जब मैं वहां खाना खाने लगा, मेरे सामने एक मुसलमान नौजवान बाशरा दाढ़ी के साथ खाना खा रहे थे। वो उठे और चले गए। जब वो निकले तो मैं अपने बिल पे करने के लिए जब वहां गया और दुकानदार से होटल वाले से जब कहा कि बिल कितना हुआ, तो उस होटल वाले ने यह कहा कि तुम्हारा बिल तो फुना शख्स देकर चला गया जो तुम्हारे टेबल पर तुम्हारे सामने खाना खा रहा। वो शख्स कहने लगा वो कौन था, उसे तो मैं जानता नहीं, वो मेरे लिए अजनबी है, मुसाफिर है, मैं तो यूरोप से आया हूं बगदाद। वो कहने लगे वो इस्लाम धर्म को मानने वाला शख्स था, उसने मुझसे ये कहा कि ये शख्स जो है जो मेरे सामने खाना खा रहा है ये जरूर किसी दूसरे मुल्क से आया हुआ लग रहा है, मुसाफिर मालूम हो रहा है, हो ना हो इनके पास पैसे हो या ना हो, खैर जो भी हो मेरे नबी की सुन्नत मुझे याद है, मेरे नबी ने फरमाया जब मुसाफिर आए बाहर से तो उसकी मेहमान नवाजी करो, तुम दुनिया में उसकी मेहमान नवाजी करोगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत जन्नत में तुम्हारी मेहमान नवाजी करेगा। आज मैं चाहता हूं कि मैं इसकी मेहमान नवाजी करूं। चुनांचे वो शख्स कहने लगा कि मुसलमान ऐसा होता है, वो मेरे थैंक यू के लिए भी नहीं रुके, मेरे शुक्रिया के कलिमात सुनने के लिए भी नहीं रुके। तो उस दुकानदार ने कहा, उस होटल वाले ने कहा कि सुनो, मुसलमान तो वो है जो तुम्हारे थैंक यू और तुम्हारे शुक्रिया का मोहताज नहीं, बल्कि उसने ये जुमला कहा है कि मैंने आज खाना इसे खिलाया है लेकिन कल कयामत के दिन बदला मैं अपने रब से लूंगा। मुसलमानों, ऐसे इस्लाम वाले हुआ करते थे। अल्लाह के नबी ने फरमाया अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमूना मिन लिसानिहि व यदी, मुसलमान वो है जिसकी जुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। आज बताएं क्या हमारी जुबान से हमारे भाई महफूज है, हमारे हाथ से हमारे पांव से हमारे भाई महफूज है? आज अगर मौका हाथ लगे तो सेकंडों में हम 10 गालियां बक देते हैं, मौका हाथ लगे तो हम 10-10 जमीन उनके कब्जा कर लेते हैं, मौका हाथ लगे तो ना जाने कैसे कैसे फैसले कर लेते हैं। हाल यह है कि हम छुरी और तलवार उठाने के लिए तैयार है, किसके लिए? वो भाई, वो सगे भाई। अल्लाह के नबी ने तो यह फरमाया कि मुसलमान आपस में भाई है, तुम उसे अगर गाली दोगे तो यह गुनाह है। सिबाबुल मुस्लिमी फुसूकुम व क़िताल्हु कुफ्र, मुसलमान को गाली देना गुनाह है और उससे जंग करना लड़ाई करना कुफ्र है। पता यह चला कि जब दो मुसलमान आपस में लड़ाई करता है तो फरिश्ते उसके लिए बद्दुआ करते हैं कि अल्लाह इसे कुफ्र वाली मौत अता फरमा। मेरे नौजवानों, अल्लाह के नबी का फरमान है कि अपनी जुबान से, अपने हाथ से, अपने आजाए जवारे से अपने मुसलमान भाई तो दूर, गैर मुस्लिम भाई को भी तकलीफ मत पहुंचा। अगर आज हम सही माना में इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने वाले बन जाएं, तो आज भी इस्लाम का किला बुलंद हो सकता है। और हमारे घर से छोड़िए मेरे अजीजों, अल्लाह रब्बुल इज्जत अगर चाहे हमारे ईमान का मोहताज और इस्लाम का मोहताज नहीं है, अल्लाह चाहे तो ये जितने गैर मुस्लिम हैं अल्लाह सबको कलमे की दौलत से नवाज दे। अल्लाह किसी का मोहताज नहीं, लेकिन अल्लाह अपने बंदों का इम्तिहान लेना चाहता है कि वो मेरे नबी के फरमान में खड़ा उठता है या नहीं। अल्लाह के नबी ने फरमाया, हम और आप ये समझते हैं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया अल मुस्लिमु सलीम अल मुस्लिमूना मिन लिसानी व यदी, जुबान से दूसरे भाई को तकलीफ मत पहुंचाओ सिर्फ कहना काफी है? नहीं, हमारे उलमा ने इसको करके भी दिखलाया, हमारे अकाबिरीन ने करके दिखलाया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी किया और तमाम सहाबा इकराम ने भी किया है। मैं दो मिसालें जल्दी जल्दी पेश करूं।
देवन के एक बहुत बड़े बुजुर्ग हजरत मौलाना मियां असगर रहमतुल्लाह अलैह नवर अल्लाह मरकदा, आज से 100 साल पहले उनकी जिंदगी थी, दारुल उलूम के उस्ताद थे। हजरत कह रहे हैं, जब भी मैं दारुल उलूम से पढ़ाने के लिए निकलता, किसी ने देखा हजरत को, जब भी वो दारुल उलूम से निकलते तो एक मकान के पास से जब गुजरते तो उस मकान से गुजरने से पहले अपने जूती को उठा लेते, अपने जूतियों को उठा लेते और वहां खाली पांव गुजरते। बारहा ये मामूल रहा हजरत का। एक साहब पूछ बैठे कि हजरत क्या बात है, आप इस मकान में गुजरने से पहले आप अपने जूते को अपने हाथ में क्यों उठा लेते हैं? मुसलमानों जरा गौर से सुने जवाब क्या है हमारे इस्लाम का। हजरत कहते हैं कि बतलाना तो नहीं चाहता लेकिन राज फाश हो जाएगी, लेकिन हो सके कि इस ये नसीहत मेरे नौजवान भाइयों के लिए इबरत बन जाए। चुनांचे हजरत ने यह कहा कि मैं इसलिए गुजार जूते उठा लेता हूं क्योंकि जो मकान से मैं गुजरता हूं उस मकान के ऊपर एक फाहिशा, एक बदकार औरत रहा करती है, और जब मैं वहां से गुजरता हूं या दूसरे नौजवान वहां से गुजरते हैं, खुदा की कसम वो चप्पल की आहट और जूते की आहट सुनकर वो दो मंजिले में जो बदकार औरत और फाहिशा औरत बैठी रहती है वो फौरन दौड़ी हुई आती है और उसकी नीयत ये रहती है कि कोई गुजर रहा है, लग रहा है मेरे खर्चे पानी के लिए कोई शख्स आ गया है, अब मैं उसके साथ बदकारी करूंगा और वो मुझे चंद टक टके देकर जाएंगे और उससे मेरी जिंदगी गुजरेगी। मैं इसलिए जूते उठा लेता हूं, मैं ये नहीं चाहता कि मेरे जूते की आहट से वो नीचे आ जाए और नीचे आकर के जब उसकी निगाह मेरे ऊपर पड़े तो वो ये सोच पर मजबूर हो जाए कि ये तो एक आलिम गुजर रहे हैं और आलिम मेरे घर में नहीं आएंगे और मेरे घर में जब नहीं आएंगे तो मेरे घर का चूल्हा नहीं जलेगा। मेरे अजीजों, मुसलमान तो ऐसा होना चाहिए कि एक बदकार और फाहिशा औरत को भी तकलीफ न पहुंचाए। ऐसे हमारे असलाफ ने जिंदगी गुजार करके दिखा दिए। जब बदकार औरत की, एक फाहिशा औरत की इतनी इज्जत और इतना एहतराम, तो सोचिए हाजी और नमाजी के लिए कितना एहतराम होना चाहिए। क्या आपने तारीख नहीं पढ़ी? हमारे नबी ने सिर्फ फरमाया नहीं, खुदा की कसम करके दिखलाया है। मैं तो अपने नौजवानों से कहना चाहता हूं कि अपने नबी की तारीख पढ़ा करें। अल्लाह के नबी, क्या ताइफ का मौका याद नहीं है आपको? अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती है, ए हुजूर, ए मेरे लाडले पैगंबर, क्या जंगे उहुद से भी ज्यादा खतरनाक मौका आप पर कोई गुजरा है? क्योंकि जंगे उहुद वो जंग है जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक भी शहीद हो गए और ये ऐलान भी हो गया कि मोहम्मद शहीद हो गए हैं, नऊज़ बिल्ला, ये ऐलान हो गया था। बहुत जुल्म और सितम हुए हैं जंगे उहुद के अंदर। तो अम्मा आयशा सोचती है कि शायद जंगे उहुद सबसे ज्यादा गिरा गुजरा हो। अल्लाह के नबी ने फरमाया, ए आयशा, खुदा की कसम मुझ पे सबसे ज्यादा और सबसे सख्त तरीन लम्हा और मरहला और मौका जो गुजरा है वो ताइफ का मौका है। ताइफ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ननिहाल है। क्या मंजर है ताइफ का, सोचिए। अपने हमारे नबी की हम उम्मती है, खुदा की कसम, जिस नबी ने रातों को उठकर मुसल्ले को भिगा दिया इस उम्मत के लिए, आज वो उम्मत अपने नबी की सुन्नतों का जनाजा उड़ा रहे हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जब मैं ताइफ पर पहुंचा हूं, उनके साथ हजरत ज़ैद बिन हारिसा जो उनके गुलाम थे वो भी साथ में हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मैं वहां पहुंचा तो उस वक्त 3 हाकिमे वक्त थे और 3 भाई थे, एक का नाम अब्द या लैल, दो में से एक नाम है अब्द या लैल, दूसरे का नाम है मसरूद और तीसरे का नाम है हबीब। अल्लाह के नबी सबसे बड़े भाई के पास पहुंचते हैं, जब उनसे कहते हैं कि मैं अल्लाह का नबी हूं, मैं अल्लाह के दीन लेकर आया हूं, मैं अपने साथियों से भी कहना चाहता हूं, अपने हुफाज और उलमा और कुर्रा से भी कहना चाहता हूं, जो मदरसे की जिंदगी गुजारते उनसे भी कहना चाहता हूं, जो हमारे तबलीगी जमात के भाई हैं उनसे भी कहना चाहता हूं कि इन रास्ते में तकलीफें आएंगी, लेकिन जैसे हमारे नबी ने तकलीफों को बर्दाश्त की है ऐसे हमें और आपको भी बर्दाश्त करनी पड़ेगी। अल्लाह के नबी जब पहले शख्स के पास पहुंचते हैं और कहते हैं कि मैं अल्लाह का नबी, अल्लाह का रसूल हूं,
तो वो शख्स कहता है क्या अल्लाह को कोई और नहीं मिला था तेरे अलावा दुनिया में, तू ही एक नबी बनाने के लिए मिला। अल्लाह की पनाह। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से वापस होते हैं, दूसरे भाई के पास पहुंचते हैं। वो कहते हैं ना बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह। जब दूसरे भाई के पास पहुंचे उनसे कहते हैं इस फरियाद के साथ गए शायद ये सुन ले मेरी बात, कहने लगे कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, अल्लाह का पैगाम लेकर आया हूँ। तो वो कहने लगे काबे के खुदा को क्या शर्म नहीं आई, इस काबे का मालिक बनाने के लिए तू ही मिला था उसे। अस्तग़फिरुल्लाह। उसके बाद वहां से धक्के मार दिए। तीसरे भाई जो सबसे छोटे भाई उनके पास अल्लाह के नबी पहुंचे। जब उनके पास पहुंचे आखिरी मौका है, ज़ैद इब्न हारिसा कहते हैं कि हुजूर आखिरी बस और चला लीजिए, देखते हैं एक तीर आखिरी तीर है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनके पास पहुंचते हैं तो वह नालायक बदबख्त कहता है क्या तेरे अलावा इस रुए ज़मीन पर अल्लाह को कोई नज़र नहीं आया। और आगे का जुमला सुनिए, सुनो अगर तुम नबी हो तो मैं तुमसे बात करना गवारा नहीं करता, इसलिए कि अगर तुम नबी हो तो ये अदब के खिलाफ है, मैं एक आम इंसान मैं तुमसे बात नहीं करूंगा, और अगर तुम नबी नहीं हो तो तुम झूठा और मक्कार हो, लिहाजा मैं तुमसे बात ही नहीं करता क्योंकि मैं झूठे और मक्कार से बात नहीं करता। अस्तग़फिरुल्लाह। और मुसलमानों इसी पर बस नहीं, वो मेरे लाडले पैगंबर जिसके सदके में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये सारी कायनात को बनाया है, सुन ले पूरी दुनिया वाले लौला कलमा खलकतुल अफलाक, अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने लाडले पैगंबर को बनाने का इरादा न किया होता खुदा की कसम ये जमीन और आसमान को न बनाया होता। मेरे अजीजों वो शख्स जो तीसरा भाई था जिसका नाम हबीब था, वो कहता है क्या तेरे अलावा कोई नहीं मिला, तू तो झूठा और मक्कार है, और औबाशों को और बदमाशों को लगा दिया और ये कहा कि इसे इस दीवाने को इस मजनू को इस पागल को मार भगाओ इस महल्ले से, इसे इसका रहना यहां गवारा मत करो। चुनांच छोटे छोटे बच्चे और नौजवान और बदमाश किस्म के और औबाश किस्म के नौजवान उसके सामने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आ गए और इस कदर पत्थर बरसाए खुदा की कसम इस तरह पत्थर बरसाए हैं। हजरत ज़ैद इब्न हारिसा रजी अल्लाह तआला अन वो जब आगे आते हैं उनका सर फट जाता है, जिस्म से खून लहू लुहान हो जाता है, अल्लाह के नबी का जिस्म भी लहू लुहान हो जाता है। अम्मा आयशा बताती है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकया बताते बताते रोने लगे और ये कहने लगे ए आयशा जिस अल्लाह ने मुझे इस पूरी कायनात के लिए हबीब बनाकर भेजा खुदा की कसम उस ताइफ के मौके पर मेरे जूते मुबारक खून से लबरेज था। मेरे नौजवानों क्या यह तकलीफ नहीं है, इतनी बड़ी मशक्कत इतनी बड़ी मुसीबत किसी पर हो सकती है? खुदा की कसम दुनिया इसकी मिसाल नहीं पेश कर सकती, दुनिया इसकी मिसाल नहीं पेश करती। उसके बाद अल्लाह के नबी का दिल दुख रहा है, उस महल्ले से वापस आते हैं और एक बाग में जाते हैं, उस बाग में बैठते हैं, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आते हैं और कहते हैं मोहम्मद अल्लाह ने भेजा है इजाजत दे दो, खुदा की कसम अगर तुम्हारी इजाजत होगी तो ये जो पहाड़ है इस पहाड़ को हम मैं इस ताइफ शहर में मुसल्लत कर दूंगा और इसकी जमीन को पलट कर रख दूंगा। खुदा की कसम वो लाडले पैगंबर वो महबूबे किबरिया वो मसीहाए जमाना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि नहीं नहीं मैं तो रहमतुल लिल आलमीन हूं, सारे जहान के लिए रहमत बनाकर आया हूं। मेरे नौजवानों आपके नबी ने हजरत जिब्रील से यह कहा था कि मैं सारे जहान के लिए रहमत बनाकर आया हूं, इसी तरह आप उस नबी की उम्मती है, आप भी सारी कायनात के लिए रहमत बनकर दिखाइए। अल्लाह हमें कहने आपको सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा इल्ला अल-बलाग।